जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूं कि आप लोगों को देखने के बाद ऐसा लग सकता है कि मिथपैट बहुत ज्यादा ओवर एक्टिंग कर रहा है, लेकिन प्लीज प्लीज विश्वास रखो कि ये बिल्कुल भी ओवर एक्टिंग नहीं है। मिथपैट एक्चुअली बहुत डर गया था। चेक चेक चेक। भाई हॉरर गेम के बारे में सोच के ही पसीना आने लगता है यार। दूध लिटरली ऐसा लग रहा है कि मैंने 2-3 तेल का फैक्ट्री खोल के रखा है। भाई जॉन सीना को भी इतना पसीना नहीं आता होगा। जॉन सीना को आया पसीना, कुछ भी बोलता है। आई नो बहुत गंदा जोक था। अगले 10 मिनट बस मैं मेरे बाल फिक्स करा था। प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि क्या तुम लोग को फर्क पड़ता है कि मेरे बाल कैसे दिखते। और हाँ, नीचे एक सब्सक्राइब बटन होगा, उसको भी दबा दो।